एक और हमको इसमें एक एडिशनल एक इंजन मिलता है जो कि कहलाता है हाइब्रिड इंजन। हाइब्रिड इंजन के बारे में अगर यदि मैं आपको बताऊं, सो वी गॉट द MG हेक्टर विल यूज 48 वोल्ट माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम पेयर टू दिस 1.5 लीटर, यानी कि पेट्रोल इंजन के साथ वो पेयर्ड रहेगा हाइब्रिड इंजन विद 143 bhp टर्बो पेट्रोल इंजन। द 48 वोल्ट माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम इन MG हेक्टर विल प्रोवाइड अप टू 20 न्यूटन मीटर ऑफ एडिशनल टॉर्क at low speed that will help counter turbo lag and allow improved acceleration in start cities traffic। मीन्स फ्रेंड्स, ये जो हाइब्रिड इंजन है ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा हमारे सिटी के ट्रैफिक में। यदि लो स्पीड में हम गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं तो ये एडिशनल टॉर्क 20 न्यूटन मीटर का एडिशनल टॉर्क हमको प्रोवाइड कराता है हाइब्रिड इंजन, जो कि बहुत अच्छी बात है इस सेगमेंट की गाड़ी को। तो फ्रेंड्स, फिर बात करें तो हमको टोटल 4 मॉडल्स अवेलेबल है, स्टाइल, सुपर, स्मार्ट एंड द वन विच आई एम ड्राइविंग इज शार्प।